गेटो अपने घर नहीं गया, उसका पुराना घर खाली पड़ा है। गेटो ने गांव में सबको मौत के घाट उतार दिया। मुझे यकीन नहीं हो रहा। वहाँ फैला खून देखकर लगता है उसने अपने माँ बाप को भी मार डाला। ऐसा नहीं कर सकता। गेटो, तुमने ऐसा क्यों किया? शोको ने तुम्हें वजह बताई होगी। तो तुम उन सबको मार डालोगे जो जुजुत्सु जादूगर नहीं है। तुमने ही तो कहा था अगर कोई फायदा ना हो तो लोगों को नहीं मारना चाहिए। इस काम का फायदा है, ये एक महान काम है। आप महान है? तुम्हें पता है ये नामुमकिन है। तुम आम इंसानों को मारकर जुजुत्सु जादूगरों की दुनिया बनाना चाहते हो। कितना घमंड है। तुम इसलिए सबसे ताकतवर हो क्योंकि तुम गोजो सातोरु हो, या तुम गोजो सातोरु हो इसलिए सबसे ताकतवर हो। मुझे मकसद मिल चुका है। तुम्हारे जितनी ताकत मेरे अंदर होती ना, मैं अपने इस सपने को कब का हकीकत में बदल चुका होता। तुम्हें मुझे मारना है तो मारना, पर उससे भी कोई फायदा नहीं है।